क्या आपको पता है कि जब इंसान छींकता है तो इसका दिल लम्हे भर के लिए रुक जाता है? जी हाँ, लेकिन फिक्र की बात नहीं, ये खतरनाक नहीं है बल्कि फितरी अमल है। जब हम छींकने वाले होते हैं तो जिस्म में एक दबाव बनता है जो सीने में ब्लड प्रेशर को लम्हाती तौर पर बदल देता है। इसके रद्द अमल में दिल की धड़कन में हल्का सा वक्फा आता है, जैसे कोई बटन रिसीट हो रहा हो। कुछ लोग तो इसे यूं भी कहते हैं कि छींक के वक्त वो जिंदगी थोड़ी देर को रुक जाती है। यही वजह है कि अंग्रेजी में किसी के छींकने पर कहा जाता है ब्लेस यू, यानी इल्लाह खैर करे। साइंस के मुताबिक ये दिल का लम्हाती रद्द अमल है, ना कि कोई खराबी। हैरत अंगेज नहीं।